क्या किया दूसरा वोटर आया उसको ये पर्चा दिखेगा नहीं क्योंकि कांच का रंग काला है और आगे से आईना है अब मैं खुला रखता हूं दूसरे वोटर ने केले को वोट दिया तो व्यू पॉइंट ने क्या किया इससे सिर्फ लाइट चालू की इसने छापा कुछ नहीं यानी पहले वोटर का पर्चा पहले और दूसरे दोनों को दिखा दिया अब कांच काला है दिखेगा नहीं लाइट बंद हो गई देखते हैं अंधेरे में क्या करता है अंधेरे में एप्पल छापा लेकिन ये एप्पल छापा वो दिखेगा नहीं क्योंकि कांच का कांच का रंग काला है तो एप्पल छाप दिया तो फिर जब मैं बताता हूँ कि ये वोट बदली कैसे हो रही है कागज के वोट की बदली कागज की वोट की बदली ऐसे हो रही है कि पहला वोटर आता है मान लो वो केले को वोट देता है तो का है, चालू करके दिखाता है, लेकिन पर्ची को काटे बिना पहले वोटर को पता नहीं है दूसरा वोटर मानो है सिर्फ लाइट चालू करके दिखा देता है तो, तो लाइट चालू की तो का आर बार केले की पर्ची दिखी अब लाइट बंद हो जाएगी बंद गई लाइट अंधेरा है तो अंधेरे में क्या हो रहा है किसी को दिखेगा नहीं अंधेरे में उसने एप्पल की पर्ची छपी

की पर्ची छप गई लेकिन जब दूसरे व्यक्ति ने आकर उसी केले के बटन को दबाया तो लाइट जलाकर पुरानी पर्ची को दिखाया गया और बाद में सेब की पर्ची निकली अगर मैं इसे आपको और डीप में समझाने की कोशिश करूं तो अगर आप मानिए जैसे कि एक मतदाता जाता है और कांग्रेस का बटन दबाता है कांग्रेस की पर्ची निकलती है यानी कि हाथ का सिंबल निकलकर सामने आता है अब जब दूसरा मतदाता जाता है कांग्रेस का बटन दबाता है तो वही पुरानी पर्ची को दोबारा से ईवीएम दिखा देती है और बाद में कमल की पर्ची को प्रिंट कर देती है यह है वो डेमो यह है वो वीडियो जो कि साबित करता हुआ दिखाई

मांगे थे अब ये सबूतों भरा वीडियो जब निकलकर सामने आया तो चुनाव आयोग सोशल मीडिया पर ट्रेंड होने लगा फिलहाल यहाँ पर मैं एक चीज साफ कर दूं कि चुनाव आयोग इस पर कोई जवाब नहीं देगा चुनाव आयोग को है, है।, तो है, है सौरभ भारद्वाज ये कहीं और पर नहीं बल्कि ईवीएम लेकर दिल्ली विधानसभा में पहुंच गए और जब विधानसभा में पहुंचे तो पांच मिनट के अंदर ईवीएम को करके दिखाया वीडियोग्राफी हुई सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और खूब बवाल मचा और सौरभ भारद्वाज आदमी पार्टी के नेता उन्होंने कोई अपने मन से नहीं कर लिया था इसको लेकर चुनाव आयोग की तरफ से चुनौती दी गई थी खबर भी है खबर भी देखिए देखिए खबर आज तक की देखिए इसमें लिखा भी है कि ईवीएम हैकिंग के लिए हर दल को मिलेंगे चार घंटे 3 जून को चुनाव आयोग का ओपन चैलेंज तो 2017 में ये ओपन चैलेंज दिया गया था कि अगर आप कहते हैं TVM हैक हो जाती है तो सबूत लेकर आइए अब सौरभ भारद्वाज सबूत लेकर पहुंच गए सबूत कहीं और नहीं दिल्ली विधानसभा के अंदर पहुंच गए वीडियोग्राफी भी हुई लेकिन बाद में चुनाव आयोग ने इस सबूत को इस वीडियोग्राफी को एक सिरे से खारिज कर दिया जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने और खारिज करते हुए चुनाव आयोग ने जो दलील दी है वो तो अपने आप में माशाला है चुनाव आयोग ने क्या कहा नहीं आदे तो वो आप ध्यान से सुनिए देखिए खबर अमर उजाला की देखिए इसमें लिखा हुआ है 2017 का मामला मैं आपको बता रही हूं और इसको कनेक्ट करके आप देखिएगा कि आखिर क्यों आज जो वीडियो निकलकर सामने आया जो सोशल मीडिया पर वायरल है उसे चुनाव आयोग कैसे नहीं मानेगा इसका जवाब आप ध्यान से सुनिए देखिए अमर उजाला की खबर में लिखा है कि चुनाव आयोग ने आपके ईवीएम से छेड़छाड़ के आरोपों को फिर किया खारिज और खारिज करते हुए हवाला क्या दिया है देखिए खबर में अंदर लिखा है कि चुनाव आयोग ने कहा है कि दिल्ली विधानसभा में पेश किया गया ईवीएम का नमूना चुनाव में इस्तेमाल की गई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नहीं है तो ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ही नहीं है जिसे आपने हैक हाँ करके दिखाया जवाब देना तो दूर की बात है कह दिया कि कि ईवीएम ईवीएम ही नहीं है है चलिए मान भी लिया कि वो डमी लेकिन ये काम कहीं और नहीं दिल्ली विधानसभा में हुआ आपको जवाब देना चाहिए उसकी जांच करनी चाहिए लेकिन कह दिया ये वो ईवीएम ही नहीं है आगे क्या कहना था सुनिए आगे इसमें लिखा है कि आयोग ने आम आदमी पार्टी के ईवीएम से छेड़छाड़ के आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि उनकी ईवीएम से छेड़छाड़ छेड़छाड़ संभव नहीं है ये तुम्हारी ईवीएम हमारी ईवीएम शुरू हो गया आगे इसने लिखा है कि आयोग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि चुनाव आयोग की सुरक्षा जोन से बाहर किसी ईवीएम को आयोग की ईवीएम नहीं माना जाएगा तो यहां पर आप कनेक्ट कर सकते हैं 2017 और 2023

E